नमस्कार दोस्तों, वीके सर्विस सेंटर में आपका स्वागत है। दोस्तों ये सैमसंग के वॉशिंग मशीन है फ्रंट लोड। इस वॉशिंग मशीन में ये दिक्कत क्या आ रहा है, ये जब स्पिन पे ज़्यादा तेज़ चलता है तो इसमें खटखट की आवाज़ आ रहा है। अब खटखट की क्यों आवाज़ आ रहा है, अब इसी को देखने के लिए हम आए हैं और इंतज़ार कर रहे हैं कि खटखट की आवाज़ क्या कर रहा है। और हल्की हल्की अभी आ रहा है, देखिए पीछे से आवाज़ सुनने की कोशिश कीजिए और आपको सुना रहा हूँ। देखिए ये खटखट की हल्की आवाज़ आ रही है। ये जो आवाज़ आ रही है, अब ये वाला आवाज़ कहाँ से आ रही है, ये कहाँ से आ रही है कहाँ से नहीं, अभी इसको देखना है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा शोर मचा रही है आवाज़। अब कस्टमर के कहना है ये बहुत ज़्यादा तेज़ आवाज़ कर रही है। अब इसको सॉल्व करने की दोस्तों ये देखिए, ये वॉशिंग मशीन को देख लिए। ये जो डोर है हमारा, अभी तो इस पे सेटिंग करके अभी इसको चला कर दिखाएंगे। और इसमें दिक्कत क्या आया था आपको बता दें, क्योंकि उस समय हम आपको वीडियो बना नहीं पाए, इसलिए ये जो हमारा ये डोर है, डोर को जैसे भी खोलेंगे, डोर के खोलने के बाद दोनों के बीच ड्रम और बॉडी के साथ जो भी हमारा रबड़ होता है वो रबड़ कनेक्ट होता है, क्योंकि स्प्रिंग से टाइट कनेक्ट रहता है। और टाइट कनेक्ट रहने की वजह से जो हमारे जो ड्रम का बैलेंस होता है वो बराबर होता है। और यहाँ पे क्या हुआ था, यहाँ पे जो हमारा ये जो अंदर में ये दिख रहा है रबड़, इस रबड़ के वजह से रबड़ के बीच में जो स्प्रिंग लगा होता है वो स्प्रिंग निकल गया था, निकल के बिल्कुल पीछे बैक में चला गया था। अब उसके वजह से उसमें गैपिंग ज़्यादा होने की वजह से वो बीच में गैप ज़्यादा होने की वजह से जब स्पिन पे ये हमारे मशीन चलता था तो उस समय बहुत ज़्यादा वो होता था, आवाज़ करता था और उसमें गैपिंग की वजह से बहुत ज़्यादा शोर मचा रहा था ये। अब इसी को वो ड्रम खोलने के बाद आगे गेट ग्रिल खोलने के बाद ग्रिल खोल कर उसके बाद जब हम उसको देखे रबड़ को लगाकर और लगा दिए, और जब लगाने के बाद देखिए अब कितना साइलेंट चल रहा है और ये कितना साइलेंट चल रहा है। अब इसमें जो आगे जो देखिए यहाँ पे जो ड्रम है, ये ड्रम का जो डोर है, अब यहाँ से डोर खोल कर यहीं दिक्कत हुआ था। अब इसमें स्प्रिंग जो था, ये स्प्रिंग पीछे बैक हो गया था, इसकी वजह से ये ज़्यादा शोर मचा रहा था। और इसमें ऊपर में भी स्प्रिंग लगा हुआ है, नीचे में भी सोकर लगा हुआ है। दोस्तों सोकर भी ख़राब हो जाए तो भी दिक्कत आएगा और स्प्रिंग भी ख़राब हो जाएगा तो भी दिक्कत आएगा, रबड़ का कोई स्प्रिंग निकल जाएगा तो भी आवाज़ करने की जो समस्या है वो ज़्यादा चांस रहता है। उसी की वजह से अब अगर इसमें ये सभी चीज़ को तसल्ली से देखते हुए और निगरानी करते हुए आपको पहले सामने आवाज़ होना चाहिए, उसके बाद उसमें हाथ गेरिएगा, नहीं तो फिर कस्टमर के कहना होता है। कितने कस्टमर बात मानने पर राज़ी नहीं होते हैं, कहते हैं जी हमारा तो मशीन सही था, तुम आए तो कैसे कर दिए कैसे नहीं। उसकी वजह से पहले पूरे सावधानी से उसको चेक करिए कि कहाँ कमी है कहाँ नहीं, उसके बाद ही उसमें छेड़खानी कीजिए। तो दोस्तों अभी इसको हम कर दिए हैं और इसमें करने के बाद देखिए अब पूरा स्पीड पे ये हमारा मशीन चल रहा है और कस्टमर को दिखा रहे हैं। और कस्टमर को जब तक तसल्ली ना हो तब तक आप वहाँ आप अपने काम पे निगरानी रखिए और काम बढ़िया तरीके से करिए। काम आप कुछ भी मत करिए, क्योंकि तसल्ली से जेन्युइन तरीके से काम करिए, क्योंकि आगे के लिए भी आपको कोई काम करने में दिक्कत नहीं होगा। और दोस्तों ये वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाना ना भूलिए। चलते हैं इसी वीडियो के साथ, नमस्कार।